Namaskar and Jai Hind to everyone. Most of you will be surprised ke main kya kar raha hoon yahan par. But many of you know me very well. Aapne dekha hai mujhe aapke bahut majmuon mein pehle bhi dekha hai. In Jammu, many of you have seen me. You have seen me on social media a lot, perhaps. And my tenure in Kashmir as the Corps Commander, and before that as GOC of Baramulla Division, as Commander of the Udi Brigade, as Colonel GS of the Avantipur Victor Force, before that in Kargil, before that in Siachen, before that in Punch. So I have been in and out of Jammu and Kashmir all my life. And therefore, I must start by first of all complimenting you, congratulating you. No doubt this is a momentous time that you are meeting, a fortnight or more after the momentous decision of 5th of August. मगर मैं शुरुआत करूंगा अगले 5-7 मिनट जो बात करूंगा. आई फाइंड ट्रिमेंडस पैशन हियर, ट्रिमेंडस कमिटमेंट हियर. बट लेट मी टेल यू, जब मैं कमीशन हुआ था 1974 में फौज में, तो मेरे ब्रिगेड कमांडर साहब जो थे उन्होंने मुझे एक स्लोगन दिया था. आई हैव नेवर फॉरगॉटन दैट स्लोगन ऑल माई लाइफ. द स्लोगन वॉज कॉल्ड होश और जोश. जितना जोश हो, जितना जोश हो, उसके साथ होश निहायत जरूरी है. वी आर ऑल हियर एम्पैशन्ड. और आप जिसको सुन रहे हैं, आई एम एसेंशियली टुडे अ स्ट्रेटेजिक एनालिस्ट. आज मैं नेशनल सिक्योरिटी को देखता हूं. मोदी जी के साथ मेरी 2-3 दफे मुलाकात हुई है. आई हैव ब्रीफ्ड हिम ऑन कश्मीर, आई हैव ब्रीफ्ड हिम पर्सनली माई सेल्फ. I write in the national media and almost every newspaper, and you would be seeing me in the evening news channels every other day. And you know my views, the middle path views that I take. Main samjha ke sabse bada fayda mera aane ka yahan par for you should be to take a strategic analyst's view of the post Article 370 situation. Magar isko draw karne ke liye zaruri hai ke aapko ऐतिहासिक तौर पे, हिस्टोरिकली यू शुड अंडरस्टैंड फ्रॉम अ स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू के 19 जनवरी 1990 हुआ क्यों, हुआ क्यों. वी ऑल स्पीक अबाउट इट बट वी नेवर गो डीपर इनटू द एक्चुअल रैशनल ऑफ द सबकॉन्टिनेंट कि इसकी शुरुआत 1947 में नहीं, उससे पहले नहीं, मगर एक्चुअली द होल स्टार्ट पॉइंट इज 1971, जब पाकिस्तान की मात हुई, जब पाकिस्तान का डिवीजन हुआ. 6 साल तक पाकिस्तान की फौज सह सकी इसको. दे मैनेज टू स्टे इन द बैरिक्स. इन 1977 दे केम बैक टू पावर. जियाउल हक केम टू पावर एंड ही मेड ए बेसिक डॉक्ट्रिन. वो डॉक्ट्रिन था कि कैसे, हाउ will Pakistan take, and the Pakistan army, how it will take revenge against India. Badla kaise ho lenge 1971 ka. Ziaul Haq was a man with a golden spoon, born with a golden spoon. 12-15 saal ke andar usko mauka mil gaya to wreak revenge against India. Ye wo aitihasik hissa main aapke liye cover nahi karunga, magar main aapko batana chahta hu ke 1989-90 when Pakistan chose to do what it did in Kashmir, the trigger for that was, the necessity was the ethnic cleansing of Kashmiri Pandits. It was necessary to send home the message. It was necessary to bring about a linkage between Pakistan and those who were emerging as the radical Muslim extremists inside Kashmir. That linkage was not alone from Pakistan, it was far deep in the Middle East. It was a part of a larger emerging issue of that time, which still continues till today. Why did we allow it to happen? Because in 1989-90, India was at its weakest. Main isliye aapko khas taur pe bata raha hu ki you must compare to India of 1989 and 90 with the India of 2019. Jo aap keh rahe hain na, jo aap Modi ji ki baat keh rahe hain, इसकी पहचान के साथ आप कहिए. लेट मी एक्सप्लेन टू यू. जब स्ट्रेटेजिक एनालिस्ट कोई इसको देखता है तो 4-5 डायमेंशन से देखता है. एक पॉलिटिकल, एक सोशल, एक इकोनॉमिक, एक मिलिट्री, एक डिप्लोमेटिक.
इन पांच डायमेंशन से देखते हैं, एक एक वाक्य आपको मैं बताता हूं कि 89-90 में क्यों हम इतने कमजोर थे। पॉलिटिकली देखिए, जो 440 सीट की मेजॉरिटी राजीव गांधी की थी 1984 में, उसका हाल क्या हुआ था 1989 में। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी एट द सेंटर विल ऑलवेज कॉन्ट्रीब्यूट टू द डाइल्यूशन ऑफ योर नेशनल सिक्योरिटी। आज यू आर बैक टू 303 सीट्स। ओके, नंबर टू, डिप्लोमेटिकली देखिए, पूरी दुनिया फ्लक्स में थी। बर्लिन वॉर गिर गई थी, सोवियत यूनियन टूट रहा था, कोल्ड वॉर खत्म हो गई थी। भारत जिसको भी बोलता, हुएवर इंडिया वुड स्पीक टू इंटरनेशनली टू कंप्लेन व्हाट वाज हैपनिंग इनसाइड कश्मीर, व्हाट पाकिस्तान वाज अटेम्प्टिंग टू डू बाय ट्राइंग टू फाइट अ प्रॉक्सी वॉर, कौन सुनता दुनिया में? देयर वाज नो वन टू लिसन। द वर्ल्ड वाज इन अ कंप्लीट फ्लक्स। आज टुडे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, yesterday was in France, is going to be in UAE. Everyone is listening to India today. कम से कम आपने देखा कि चाइना का कैंपेन भी जो हुआ है सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर, इट इज अ नॉन रिकॉर्डेड कैंपेन, नॉट इवन रिकॉर्डेड, दैट हैज बीन द इफेक्ट। योर नेशनल पावर हैज टू बी हाई टू बी एबल टू अचीव एनीथिंग। इकोनॉमिकली आप देखिए, आज हमारे पास 420 बिलियन डॉलर है हमारे फॉरेन एक्सचेंज में। पाकिस्तान के पास कितने हैं कोई बताएगा मुझे? 7 बिलियन डॉलर्स, 7 बिलियन डॉलर्स। 1989-90 में भारत के पास जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व था वॉज कमिंग डाउन टू द लास्ट 1 बिलियन डॉलर। आज 420 में बैठे हैं आप। नेचुरली यू आर सच अ वीक स्टेट। इस मिलिटरली देखिए, आपकी 1,00,000 जवान आपकी फौज के श्रीलंका में बैठे थे। पंजाब भी जल रहा था, नॉर्थ ईस्ट भी जल रहा था। इफ यू अलाउ योरसेल्फ टू बी वीकेंड, नेचुरली योर एनिमी विल टेक एडवांटेज ऑफ यू। और सोशली इंडिया का लॉन्गेस्ट स्टैंडिंग जो सोशल मूवमेंट था, डेमोन्स्ट्रेशंस, एजिटेशन जो चल रहा था, मंडल एजिटेशन, वो 2 साल से चल रहा था। इस सबको अगर मेलजोल कर देखिए, यू विल फाइंड, अगर आप पाकिस्तान में बैठे होते, अगर आप जियाउल हक के जगह होते, जियाउल हक हैड ऑलरेडी डाइड इन 1988, बट अगर आप बेनजीर भुट्टो होते, अगर आप हामिद गुल होते जो DGISI था, अगर आप मिर्जा अफजाल बेग होते जो उनका आर्मी चीफ था, तो क्या करते? आप देखते कश्मीर की तरफ और कहते ये है मौका, करो इस वक्त, ना तो कभी मौका नहीं आएगा। And that is why you should remind yourself today. It happened to us. It happened to you. It happened to the community because we were weak. And you should resolve in your mind ke humko kabhi dobara aise kamzor nahi hona chahiye. You should be so strong. And that is why I want to tell you at the last. Article 370 or 35A ke abrogation ke saath, union territory ke banne ke saath, it is not as if Kashmir has been resolved. This is the beginning of a new phase. You may need many more challenges ahead. Yeh mat soch vichar kariye ki sab kuch khatam ho chuka hai. Yeh ek shuruaat hai. I want to congratulate the government on one issue which pata nahi aapke zehen ke andar samajh hai uski ki nahi. Aur woh yeh hai ki sab log Bharat mein kehte the ki Jammu and Kashmir ka trifurcation hona chahiye. मगर ट्राइफिकेशन नहीं हुआ, सिर्फ बाइफर्केशन हुआ। और मैं कहता हूं कि गवर्नमेंट, जम्मू गवर्नमेंट के अंदर कोई ऐसा है जिसको इतनी समझ थी कि जम्मू और कश्मीर को कभी बाइफर्केट मत करो, कभी अलग मत करो। क्योंकि मैं हर दफे कहता हूं, कश्मीर का मसला अगर हल होना है भारत के लिए तो जम्मू के रास्ते होगा, जम्मू के रास्ते होगा। अगर आप जम्मू को अलग कर देंगे और श्रीनगर को अलग कर देंगे, पंडितों को बिठा देंगे जम्मू में अलग, तो ये प्रॉब्लम कहां से हल होगा? ऑल द एस्पिरेशंस वी हैव ऑफ ऑल ऑफ यू टू रिटर्न बैक टू योर होम्स, आई प्रे, विश यू दैट यू ऑल गो बैक देयर। आई विल वर्क टू द लास्ट फॉर दैट। आई विल कंटिन्यू टू डू व्हाट आई एम डूइंग, सेंसिटाइजिंग द पीपल एवरीवेयर, सेंसिटाइजिंग द नेशन। मैं पूरी दुनिया में बात करता हूं इसकी, एवरीवेयर इन द वर्ल्ड आई गो एंड स्पीक about these issues. I am honored to be on a part of Ravindra Pandita ji's committee on Sharda, kyunki main un insano mein se hu
जिसने हवाई जहाज से शारदा को देखा है. वेरी फ्यू पीपल नो वन वेरी वेरी फ्यू पीपल वुड हैव नोन के देखने के बाद भी पहचानते कि ये तो शारदा कमिटी है. सो आई हैव डिवोटेड टू दैट myself एंड आई वुड कंटिन्यू वर्किंग फॉर दिम एडवाइजिंग हिम ऑन दिस इशू बिकॉज इसके अंदर एक स्ट्रेटेजिक समझ होनी चाहिए हाउ टू ओपन द रूट फॉर द शारदा पिलग्रिमेज. इट विल बी एन ग्रेट इवेंट जिस दिन के पहले पंडितों का एक छोटा सा यूना जाएगा वहां पर. एंड माई लास्ट थिंग टू यू इज माई लास्ट एडवाइस टू यू इज एवरीथिंग विल कम स्लोली इट विल नॉट कम इन एक्सप्रेस वे. कंटिन्यू मेंटेनिंग योर कल्चरल टाइज विद कश्मीर. मैं उनमें से हूं जो गंगा बल पे गया है. मैं उनमें से हूं जो कौन सा नाग पे गया है. ठीक है. आई एम ऑल्सो वन ऑफ देम जो 8 दफे अमरनाथ यात्रा की है. 4 दफे मैं सबसे पहला इंसान था जिसने दर्शन किया था. सो आई हैव अ सेंस ऑफ कमिटमेंट टू योर कल्चर ऑल्सो. क्योंकि मैं समझता हूं देर इज नो मुस्लिम एंड देर इज नो हिंदू इन इंडिया. वी आर ऑल अल्टीमेटली इंडियंस. थैंक यू वेरी मच. जय हिंद. What an inspiration. Thank you very much, Adha Saab. I think your advice and blessings will always be on us, and I think we will all do it together. Thank you very much, sir.